call is now being recorded. Okay, shall we start now? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Good morning, everyone. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. As you all are aware, that the classes have been suspended, sir, for some time. Yeah. Sorry to disturb you. Sir, आपके दोनों माइक ऑन है, आपकी आवाज बहुत गूंज रही है. Okay, just a moment. Now, as you all are aware that your classes have been suspended for some time, so under the guidance of Dean Sir, that is Dr. Devendra Arora, the Department of Business and Management Studies at MIT, we have decided to utilize this opportunity and organize some much needed activities that we were unable to conduct because of lack of time. That would increase the decision making capability and employability of the students. So it was decided to celebrate this week as the case study week. Now, what must have been in the mind of Dean Sir and the faculty members for having this week as a case study week? What is the importance of this case study for you management learners? We as human beings have to take number of decisions every day. Similarly, when you would enter the corporate world, or maybe you are going to start your own business, you will be responsible for numerous decisions. And for taking these decisions, you would require your analytical skills. So the reason behind this case study week is to increase the analytical capability of you students. It is not so that a case study will be based on some problematic situation and you would be required to provide the solution. There are a number of cases of success stories where the people have succeeded in their life and you'll have to study their life. What did they do to achieve this success? What one is required is to find the reasons for a particular scenario. One more thing is that there's no particular solution to most of the case studies, especially in marketing. Koi single solution possible nahi hota hai. Maybe if 10 people are there, their thinking will be different and they will provide different suggestions. It depends upon a person how he analyzes the situation and what course of action would be or was correct. So I think Dean Sir is not there, so I'll request Komal ma'am to please share her views and guide the students. Komal ma'am. Yes, sir. Please share your views about the study. Am I audible? Yeah. Sure, you are. Good morning, sir. Good morning, students. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Hope all of you are fine and your everyone and your family member is also fine. Yes, ma'am. This week we are going to celebrate the case study week as the Rocky Sir suggest. So I request all the students to keenly participate in this particular session, as this will going to enhance your skills regarding the presentation skills as well as the analysis skills, and this will going to be helping your future in the your career perspectives. So take this as a serious on a serious note that all of you have to participate on a sincere basis, not just for the sake of attendance, but for the sake of getting knowledge by participating in these particular kind of activities, as these are the activities which are going to be enhance your skills apart from the regular curriculum. Whatever we learned in through our subject matter, that is good, but apart from the subject matter, whatever we are getting, that will going to be help in our career, in career opportunities, and to get the career opportunities, right? So I wish all of you a good luck. Okay, thank you. Thank you ma'am. Thank you, ma'am. Now I'll request Ms. Kajal Yadav to please share the screen of the case study and please read out the case what we are going to discuss today. Kajal. Okay, sir, pehle main PDF share karun? Pehle ha, PDF share kar do, so that all the students are aware of what the case is. Okay, sir.
Kajal, please read out the case for the students. Okay, sir. Good morning, sir. Good morning, ma'am. I'm Kajal Yadav, student of MBA first year, and I'm going to present a case study of General Motors. General Motors is an American multinational corporation which is established in 16 September 1908. And it's headquartered in Detroit. And General Motors are design, manufactures, and distribute vehicles and vehicle parts in and sells financial services. Okay, it employs 2,34,500 people, and more of them 91,000 in America, where is also provides healthcare and pension benefits for retired workers, and their retired workers are 4,93,000. इस केस स्टडी में जो इनकी प्रॉब्लम थी 2008 में आके इनका जो थी सेल्स वगैरह सब बहुत डिक्रीज होने लग गई थी, जिसकी वजह से इनकी मार्केट में कोई मतलब ज्यादा चल नहीं पा रही थी ये कंपनी. और ये कंपनी डिक्रीज क्यों हो रही थी, बिकॉज इनके कॉम्पिटिटर्स आ गए थे और ये कॉम्पिटिशन को अपने इग्नोर कर रहे थे. इनके कॉम्पिटिटर्स ज्यादा इनोवेशन ला रहे थे अपने प्रोडक्ट्स में, बट ये इन्होंने इग्नोर किया और अपने जो इनकी फाइनेंशियल पॉलिसीज थी वो भी उनकी बहुत ज्यादा बैड थी, और ये अपने प्रोडक्ट को इनोवेट करने में फेल हो रहे थे. एंड अबाउट जीएम लोगो, इन्होंने हाफ सेंचुरी में अपना जो लोगो था वो चेंज किया था. इन्होंने इनको लगा कि हमारी शायद लोगो की वजह से हमारे जो सेल्स वगैरह हैं वो डिक्रीज हो रही हैं, बट जब इन्होंने अपना लोगो चेंज किया था उस टाइम पे भी ये बहुत ज्यादा कंफ्यूज थे कि मतलब वो पूरी तरह से खुद सेटिस्फाई नहीं थे. मतलब अब आज भी 2021 में भी आके ये खुद ही कंफ्यूज है कि इनका एक बर्गर किंग ब्रांड है, उनके सामने भी अपने लोगो को थोड़ा कम समझते हैं. इन्होंने सिर्फ दो लोगो चेंज किए थे 1923 के बाद, इन्होंने एक अपना लोगो चेंज किया था, उसके बाद बस दो लोगो हैं इनके. और इनके कॉम्पिटिटर्स शेल गैस, वॉक्सवैगन एंड बीएमडब्ल्यू. बीएमडब्ल्यू ने 1923 में अपना लोगो चेंज किया था, और रेगुलर इन्होंने 4 या 5 करके 2000 तक अपने लोगो चेंज करते रहे थे. बस माइनर चेंज था, ज्यादा चेंज नहीं था. और 2000 में जो इनका लोगो था वही आज 2021 में भी वही सेम लोगो है. और वॉक्सवैगन का भी इसी तरह, वॉक्सवैगन ने भी अपने काफी लोगो चेंज किए थे, बट जो जीएम है उन्होंने सिर्फ दो लोगो ही अपने चेंज किए थे. तो इनकी बेसिकली प्रॉब्लम यही थी कि ये अपने कंपटीशन से अवेयर नहीं थे इतना, और अपने कंपटीशन को इग्नोर कर रहे थे. इनका ये कुछ मार्केट शेयर दे रखा है इन्होंने, जो कि जीएमएसए 11%, मतलब जीएम इन साउथ अमेरिका 11% शेयर मार्केट था, और इनका चाइना में इनका 14 था, और यूरोप में 13 था, और सबसे ज्यादा शेयर जो था इनका नॉर्थ अमेरिका का था, क्योंकि इनकी अमेरिका की ही कंपनी थी और वहां पे उनको सेल्स भी ज्यादा इंक्रीज हो रही थी. अब इन्होंने यूरोप में भी एक टाइम पे इनकी सेल्स डिक्रीज हो गई थी यूरोप में आके, बट इन्होंने अपना मार्केट शेयर किसी ना किसी तरह से वहां पे संभाल लिया था, और इसी तरह चाइना में भी इन्होंने अपनी सेल्स काफी ठीक कर ली थी. अब आने वाले मतलब इस वाले टाइम में अब इनकी सेल्स काफी ठीक है. एंड टिल 2008 व्हेन इट वाज ओवरटेकन बाय टोयोटा, जीएम वाज द वर्ल्ड्स बिगेस्ट कार मेकर्स, प्रोड्यूसिंग वेल ओवर 9 मिलियन कार्स एंड ट्रक्स अ ईयर इन 34 कंट्रीज. तो 2008 तक इनकी कंपनी काफी अच्छी थी, पर 2008 में इनकी कंपनी थोड़ी डाउन हो गई थी बिकॉज ऑफ जॉर्ज रिचर्ड वैगनर. जॉर्ज रिचर्ड वैगनर कौन थे, इन सीईओ थे, जो कि जून 2000 में प्रेसिडेंट बने थे, और वाज इलेक्टेड चेयरमैन ऑन May 1, 2003. अंडर हिज लीडरशिप जीएम सफर्ड मोर देन $85 मिलियन इन लॉसेस.
Then he resigned as a chairman and CEO of GM in 2009 at a request of White House. And उस टाइम पे हमारे बराक ओबामा प्रेसिडेंट थे, तो उनकी रिक्वेस्ट पे इन्होंने रिजाइन किया था, वरना ये मतलब करते नहीं. और उस टाइम पे दिस ही इज बीइंग नेम्ड एज अ वर्स्ट सीईओ ऑफ 2008. तो सर बस यही थे इसमें, और सर मेरी प्रेजेंटेशन में. ओके, कम टू योर प्रेजेंटेशन. ओके सर. सर इसकी थोड़ी सी समरी है जिसमें इस कंपनी के बारे में बताया, जो कि मैंने अभी बताया था वही सेम है कि जनरल मोटर्स फाउंडेड इन 16 सितंबर 1908 इज एन अमेरिकन मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन एंड इट्स हेडक्वार्टर इन डेट्रॉयट. जनरल मोटर्स आर डिजाइन मैन्युफैक्चर्स एंड डिस्ट्रीब्यूट्स व्हीकल्स पार्ट्स एंड सेल्स फाइनेंशियल सर्विसेज. इट एम्प्लॉयज 234,500 पीपल, 91,000 of them America, where it is also provide health care and pension benefits for 4,93,000 retired workers. Until 2008, when it was overtaken by Toyota, GM was the world's biggest car makers, producing well over 9 million cars and trucks a year in 34 countries. And yes sir, maine iske brands ke bare mein nahi bataya. ये डील करते हैं 10 ब्रांड्स के अंदर, जो कि इनके कार्स, कार पार्ट्स और ट्रक्स वगैरह प्रोड्यूस करता है, या इनके फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोड्यूस करता है. इन पहली कंपनी शेवरलेट, ब्यूक, जीएमसी, कैडिलैक, ओपेल, होल्डन, वाहल, व्हीलिंग, बायजोन, जी फैंग, यू डेवो, दे आर द ब्रांड्स ऑफ जीएम मोटर्स. रीजन बिहाइंड द डाउनफॉल, रीजन इनके ये थे कि मैंने अभी बताया था कि बैड फाइनेंशियल पॉलिसीज थी, अनकॉम्पिटेटिव व्हीकल थे, उनके कॉम्पिटिटर से मैच नहीं कर पा रहे थे, उनके कॉम्पिटिटर्स ज्यादा इनोवेशन अपने प्रोडक्ट में ला रहे थे, और इग्नोरिंग कॉम्पिटिशन, फेलर टू इनोवेट. अब इसमें केस स्टडी में तीन क्वेश्चन थे, उनके आंसर की पीपीटी मैंने इसमें बनाई है. डिस्कस द विजन एंड मिशन स्टेटमेंट ऑफ जीएम, व्हाट डज इट टू टू अचीव इट. जीएम्स विजन इज टू बी द वर्ल्ड लीडर इन ट्रांसपोर्टेशन प्रोडक्ट एंड रिलेटेड सर्विसेज. दे विल अर्न देयर कस्टमर्स एंथुसियास्ट थ्रू कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट ड्राइवन बाय द इंटीग्रेटेड टीम वर्क एंड इनोवेशन ऑफ जीएम वर्क. विजन बेसिकली क्या होता है कि हम आने वाले सालों में हम खुद को कहाँ पे देख रहे हैं, हम अपनी कंपनी को कहाँ पे देख रहे हैं, वो विजन होता है. तो जीएम का विजन ये था कि वो अपने ट्रांसपोर्टेशन प्रोडक्ट्स और उनसे रिलेटेड सर्विसेज में खुद को मतलब वर्ल्ड में सबसे अच्छा बेस्ट लीडर वो बनाना चाहते थे. और दे विल अर्न देयर कस्टमर्स एंथुसियाज्म, वो अपने कस्टमर्स का एंथुसियाज्म मतलब उनकी लॉयल्टी और उनका ट्रस्ट गेन करना चाह रहे थे. कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट ड्राइवन बाय द इंटीग्रेटेड टीम वर्क एंड इनोवेशन ऑफ जीएम पीपल. मिशन बेसिकली क्या होता है, ये गोल होता है कंपनी का कि वो उनका गोल क्या है. द फॉलोइंग आर द कंपोनेंट्स ऑफ फीचर्स ऑफ जनरल मोटर्स मिशन स्टेटमेंट. ईच कस्टमर्स अर्न कस्टमर्स फॉर लाइफ, बिल्डिंग ब्रांड्स दैट इंस्पायर पैशन एंड लॉयल्टी, ब्रेक थ्रू टेक्नोलॉजी, सर्विंग एंड इम्प्रूविंग कम्युनिटीज इन विच वी लिव एंड वर्क अराउंड द वर्ल्ड. अर्न कस्टमर्स ऑफ लाइफ फॉर लाइफ मतलब इसमें वो अपने कस्टमर्स की लॉयल्टी को एंड लॉयल्टी ट्रस्ट को गेन कर रहे थे, और जिनकी जिसकी वजह से उनको अपने ब्रांड में, अपने प्रोडक्ट में कुछ टेक्नोलॉजीज में इम्प्रूवमेंट लाने चाहिए थे. उसकी वजह से अगर तुम अपने ब्रांड और प्रोडक्ट को इम्प्रूव करोगे तो तुम्हारे कस्टमर्स अट्रैक्ट होंगे और वो अब तुम्हारे ब्रांड के लिए लॉयल होंगे. बिल्डिंग ब्रांड्स दैट इंस्पायर पैशन एंड लॉयल्टी. एंड लास्ट पॉइंट, कम्युनिटीज इज बेसिकली फॉर स्टेक होल्डर्स एंड देयर स्टॉक होल्डर्स. वो अपनी स्टेक होल्डर्स और स्टॉक होल्डर्स को भी सेटिस्फाई करना चाहते थे कि जिनसे उनके मार्केट शेयर इंक्रीज हो और वो सेटिस्फाई रहें. What does it to do achieve it?
अब ये सब कैसे वो अचीव कर पाएंगे? पहला पॉइंट है कंस्टेंटली प्रोवाइड cars, trucks that customers will choose over those of GM competitors based on superior design, quality, fuel economy, safety, technology and value. जो उनके competitors थे उनके product में कुछ उनके design अच्छे थे, quality अच्छी थी और safety technology काफी अच्छी थी, तो इस चीज के लिए उनको अपने brand को, अपने product को उनका design superior करना था और सेफ्टी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करनी थी जिनके उनके कार्स और ट्रक्स वगैरह में कोई सेफ्टी कोई हार्म ना हो. सेकंड, नीड टू अर्न देयर्स एंथुसियाज्म बाय कंटीन्यूअस इंप्रूवमेंट ड्राइवन बाय इंटीग्रिटी टीम वर्क एंड इनोवेशन ऑफ पीपल जीएम पीपल. ये मैंने अभी बताया था कि जिसमें स्टेक होल्डर्स और स्टॉक होल्डर्स आ जाते हैं उनकी उनकी हम उनको हमें सेटिस्फाई करना होता है, जिसके सेटिस्फाई जिसको सेटिस्फाई करने के लिए हमें अपना खुद का टीम वर्क पहले इम्प्रूव करना पड़ेगा, उनको हमारे जितने भी ह्यूमन रिसोर्सेज है उनको इनोवेट करना पड़ेगा बाय प्रोवाइडिंग देम ट्रेनिंग. एंड फॉर बेनिफिट ऑफ जीएम्स स्टॉक होल्डर्स एंड अदर की स्टेक होल्डर्स इट इज नीडेड टू अट्रैक्ट रिटेन एंड मोटिवेट लीडर्स इन ऑर्डर टू सक्सेसफुली डिलीवर बिजनेस एंड नेविगेट कॉम्प्लेक्सिटीज ऑफ जीएम इंडस्ट्री. Second question is, what is the importance of logo and discuss the logo of GM with respect to its competitors. Importance of logo, सबको पता है, हमने marketing में भी पढ़ा था, reveals your identity, हमारे identity को reveals करता है कि हम कोई भी हमारे company को अच्छे से identify कर सके. Invite new customers to get to know you, distinguishes you from the competition, facilitates brand loyalty and can be everywhere. अगर आपका ब्रांड अच्छा होगा तो आपके ब्रांड के लिए कस्टमर्स भी लॉयल होंगे और वो अपने कॉम्पिटिटर से भी कॉम्पिटिशन से भी डिफ्रेंशिएट करता है एक लोगो और कैन बी एवरीवेयर. लास्ट पॉइंट इज कैन बी एवरीवेयर, मतलब हम इसको सोशल मीडिया हो चाहे हमने सोशल मीडिया पे ऐड करना चाहे या कहीं भी हम एडवर्टीजमेंट करना चाहे तो हमारे लिए सिर्फ एक ही लोगो सफिशिएंट रहेगा, तो उसके लिए हमें बार बार चेंज करने की भी जरूरत नहीं होती है. एक ही लोगो को हम हर जगह एडवर्टाइज कर सकते हैं. लोगो ऑफ जनरल मोटर्स, पहले जनरल मोटर्स का जो लोगो था वो इस तरीके से था और उन्होंने फिर बाद में ये कर दिया था, बस इसमें इतना फर्क था कि इन्होंने पीछे का जो बैकग्राउंड है ये नेवी ब्लू था एंड इसमें वाइट है और इन्होंने जीएम में पूरा अंडरलाइन जीएम दोनों को किया हुआ था, इसमें सिर्फ एक को एम को किया हुआ है. ये सिर्फ मोटर्स को इन्होंने, अब मोटर्स के जो जितने भी अल्फाबेट हैं उन्होंने इनको कैपिटल कर दिया. पहले मोटर्स में जो थे अल्फाबेट वो सब स्मॉल थे, यहाँ पे इन्होंने इस जीएम लोगो जो न्यू जीएम लोगो है उसके उसमें बस ये अपने मोटर को ज्यादा दिखाना चाह रहे हैं, पर ये खुद भी सेटिस्फाई नहीं है इस लोगो से. जनरल मोटर्स हैज मेड इट्स फर्स्ट सब्सटेंशियल लोगो चेंज इन मोर देन हाफ अ सेंचुरी एज पार्ट ऑफ इट्स पिवट टुवर्ड्स इलेक्ट्रिक व्हीकल. इट्स नेवी बैकड्रॉप हैज बीन रिप्लेस्ड बाय अ राउंडेड ब्राइट ब्लू ग्रेडिएंट बॉर्डर टू इवोक द क्लियर स्काइज ऑफ अ जीरो एमिशन फ्यूचर. कॉम्पिटिटर्स लोगो, कॉम्पिटिटर्स इनके उस टाइम पे बीएमडब्ल्यू था. बीएमडब्ल्यू उनका मैंने बताया था उसमें 1923 में इनका लोगो ऐसा था कुछ, और उसके बाद जो अब 2000 के बाद से उन्होंने अपना लोगो ऐसा कर दिया था और उसके बीच में इन्होंने इतने लोगो चेंज किए थे, बस थोड़ा माइनर चेंज था, ज्यादा चेंज नहीं था. बीएमडब्ल्यू लोगो मेंट टू सिंबलाइज द मूवमेंट ऑफ एन एयरक्राफ्ट प्रोपेलर ऑफ वाइट ब्लेड्स कटिंग थ्रू द ब्लू स्काइज. It was first created in 1923, but the logo has pretty much retained its original features other than a few minor modifications to its fonts and colors. Next is Volkswagen. The original Volkswagen logo from 1939 featured bumped teeth around the circle to make it look like a gear. ये first वाला logo जो है ये इस वाले लोगों की बात कर रहे हैं जो कि गेयर की तरह एक दिख रहा है और
with logo arms rotating around the circle. The arms and gear bumps were eliminated by the time World War II ended in 2000. Volkswagen colored the logo blue and silver. Third and last question is, analyze the growth and market share performance of a GM. अब जो मार्केट शेयर है जीएम का वो मोस्टली नॉर्थ अमेरिका में है 62% एंड 11% इन साउथ अमेरिका एंड 40% चाइना एंड यूरोप इन 30%. एज इट कैन बी सीन फ्रॉम द पाई चार्ट दैट द सेल्स इंक्रीज इन नॉर्थ अमेरिका एशिया अफ्रीका एंड मिडल ईस्ट एंड सेल्स फेल इन साउथ अमेरिका एंड इवन आफ्टर सेल्स श्रैंक इन यूरोप ड्यू टू इंडस्ट्री वाइड downturn in the recession. Besides improving in Europe, the automaker continue to perform strongly in the US and China with sales higher. जो इनकी sales थी वो increase हुई थी, अब North America में धीरे धीरे increase हुई, बल्कि North America में सबसे ज्यादा increase हुई है और Asia, Africa और Middle East. पर South America में इनकी sales अभी भी कम है और regular डाउन ही होती जा रही है. पर यूरोप में इन्होंने एक टाइम पे आकर अपना रिकवर कर लिया था, इसी तरह अपने चाइना में भी इन्होंने अब रिकवर कर लिया और इनकी अब जो कंपनी है वो अच्छे से चल रही है. थैंक यू सर. थैंक यू बेटा.